वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपना बाइक कैसे स्टार्ट कर सकते हो विदाउट कीज। तो ये प्रॉब्लम क्या है कि मैं जब भी ऑन कर रहा हूँ मेरा बाइक, तो फिर मैं हॉर्न नहीं बज रहा है, ना मेरा इंडिकेटर चल रहा है, ना मेरा फ्यूल टैंक का ये आगे जा रहा है। और ये मैंने थोड़ा अंदर घुसा दिया, थोड़ा ज़ोर से प्रेस किया बटन ये मैंने, तो ये भी बाहर निकालने गए। और मेरा सेल्फ स्टार्ट भी नहीं चल रहा है, ना ही कुछ इलेक्ट्रिकल्स चल रहे हैं। तो शायद ये इसका ही कुछ प्रॉब्लम होगा। तो वही पहले अपन पूरा ये आगे का खोलेंगे और ये ऊपर खोल देंगे, क्योंकि ये भी अंदर डालना है। तो ये दोनों खोल देंगे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप बिना चाबी के कैसे स्टार्ट कर सकते हैं अपने स्कूटर को या फिर मोटरसाइकिल को। दोनों के लिए प्रोसेस सेम है। तो एज यू कैन सी मैंने पूरा मतलब खोल, तो ये इग्निशन का जो है यहाँ से चाबी डालते हैं और यहाँ से जो अपना इग्निशन का वायर है इसको अपन को खोलना है। अगर आपको गाड़ी स्टार्ट करना है तो ये पूरा ये सॉकेट खोल देते हैं एक बार। ऐसा अगर आपको ऐसा स्टार्ट करना होगा तो सिर्फ आपको ऐसा सॉकेट ढूंढना है, ये मतलब चाबी के इधर से आके ये सॉकेट ढूंढना है। तो ये सॉकेट में अपन ये वायर लगा देंगे, ये जो मैंने कट किया है। एक वायर इसमें जाएगा, ये एक ही वायर है, एक वायर इसमें जाएगा और एक वायर इसमें जाएगा। एज यू कैन सी पेट्रोल का घटा भी आगे आगे और मेरे पास चाबी भी नहीं लगा है अभी तक और हॉर्न भी चल रहा है। मैं अभी किक मार के बताता हूँ। गाड़ी भी स्टार्ट हो गई और मैंने चाबी भी नहीं लगाया और गाड़ी स्टार्ट हो गई।